जब कठिन समय में बहुत प्रयास करने के बाद भी कठिनाई दूर नहीं होती है, परेशानियां दूर नहीं होती हैं, और तब जब आपके अंदर से आवाज़ आती है कि चिंता मत करो, अच्छा ही होगा, जो होगा अच्छा होगा, अपने प्रयास और सात्विक कर्म को करते रहो। यकीन मानिए वही आवाज़ परमात्मा की आवाज़ है। जो आत्मा परमात्मा का जो अंश है, वो जो आप हैं, जो आपके अंदर बैठी हुई जो परमात्मा शक्ति है, वह आपको आवाज़ देती है, वह आपको प्रेरित करती है कि हार मत मानो, प्रयास करते रहो, अपने सात्विक कर्मों को करते रहो, क्योंकि ये कठिनाइयाँ ठहरने वाली नहीं है। अंधकार ज़्यादा दिन ठहरने वाले नहीं होते हैं, सूर्योदय होना निश्चित है। इसी प्रकार से कठिनाइयों का अंत होना निश्चित है और जीवन में बेहतर दिन, आनंदमय दिन, सुखमय दिन आना निश्चित है। इसलिए हार मत मानो। तो बार बार जब परमात्मा हमें प्रेरित कर रहा है, जब हमारी परमात्मा शक्ति हमारे अंदर बैठ करके हमको प्रेरणा दे रही है, फिर घबराना क्यों? किस बात की घबराहट? जीवन तो संघर्ष है, संघर्ष ही जीवन है। तो प्रेममय भावनाओं में बैठ करके, प्रेममय भावनाओं से सराबोर हो करके, ईश्वर को साक्षी मान करके हम अपने नियत कर्म को, सच्चे कर्म को करते हुए जब चलते हैं, तब हमें हार हो या जीत हो, हमारे मन में कोई पछतावा नहीं होता, क्योंकि हमने कोई गलती नहीं की है। हमें अच्छे कर्म, परमात्मा से प्रेरित कर्म, परमात्मा के अनुकूल कर्म हमने किया है, तब परमात्मा हमारे कर्मों का फल अवश्य ही अच्छा ही फल देंगे, ये निश्चित है। क्योंकि कर्म कभी निष्फल नहीं होता है और कर्म का फल हमारे हाथ में नहीं है, परमात्मा के हाथ में है। तो परमात्मा देखते हैं कि कौन मनुष्य कैसा कर्म करता है, कैसा कर्म कर रहा है, उसको उसी के अनुकूल फल देते हैं। इसलिए हमें अपने कर्मों में पूर्ण विश्वास के साथ और परमात्मा में पूर्ण श्रद्धा के साथ कर्म करना है, हमारे जीवन में अच्छा ही होगा। नमस्कार, धन्यवाद।